हेलो एवरीवन, आप जो ये पौधा देख रहे हो उसको ध्यान से देखना। इसको कंडाली बोला जाता है। ये पहाड़ों में पाया जाता है और इसको हम औषधि के रूप में प्रयोग करते हैं। अगर किसी की कमर में दर्द रहता है तो आप इसको तोड़कर उबालकर साग की सब्ज़ी की तरह खा सकते हो। इससे ये कमर का पूरा दर्द ठीक कर देता है। लेकिन इसको तोड़ते समय एक बात ध्यान रखना कि इसको कभी भी डायरेक्ट नहीं तोड़ा जाता। इसको ग्लव्स पहनकर या फिर चिमटे की हेल्प से ही तोड़ा जाता है। अदरवाइज़ अगर आप इसको डायरेक्ट हाथ लगाओगे तो आपके हाथ में इस तरह की जलन होगी जैसे आपके हाथ में बिच्छू ने काट लिया हो। इसीलिए इसको बिच्छू घास भी बोला जाता है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो, ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। थैंक यू सो मच।